सो हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो कैसा आप सब। तो फ्रेंड, अगर आपके कार के अंदर कहीं ना कहीं मिसिंग की प्रॉब्लम हो रही है या जिसे हम जनरली मिस फायर भी कहते हैं, अगर आपके व्हीकल में कुछ इस तरीके का इशू आ रहा है तो आज आप बिल्कुल करेक्ट वीडियो पर आए हो। आज के इस वीडियो के अंदर आपको मैं पूरा प्रॉपर गाइड करने वाला हूँ आखिर ये मिसिंग की प्रॉब्लम आपकी कार के अंदर क्यों हो रही है, किस वजह से हो रही है और आप इस चीज को किस तरह से सही कर सकते हैं, वो भी इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाला हूं। तो फ्रेंड, रिक्वेस्ट करूंगा ये वीडियो स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखना, जिससे आपको सारी इंफॉर्मेशन डीप में और डिटेल में मिल सके। सो फ्रेंड, मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट अमान। बिना टाइम वेस्ट करे आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, अगर जिसे नहीं पता है आखिर मिसिंग या फिर मिस फायर क्या होता है, उन्हें मैं एक ब्रीफ में समझा देता हूँ। फ्रेंड, फॉर एग्जांपल आपकी कार का 4 सिलेंडर इंजन दिए हुए हैं। कई बार अगर क्या हो जाए आपके व्हीकल का 3 ही सिलेंडर काम करे तो उस कंडीशन में क्या होगा, फ्लक्चुएशन होगा, वाइब्रेशन होगा, क्योंकि आपके कार के अंदर 4 सिलेंडर जहां चलना चाहिए वहां 3 ही काम कर रहे हैं, क्योंकि उसके अंदर प्रॉपर कंबशन नहीं हो रहा है। 4 सिलेंडर दिए तो हो सकता है कई बार एक फर्स्ट सिलेंडर जो है वो काम ना कर रहा हो, सिर्फ 3 ही सिलेंडर काम कर रहे हो, या फिर चलते चलते कई बार क्या हो रहा है, थर्ड सिलेंडर आपका अचानक से बंद हो जा रहा है या फिर फ्लक्चुएशन उसके अंदर हो रहा है। तो इसे मिसिंग कहा जाता है। कहीं ना कहीं अगर कोई सिलेंडर काम ना करे, उसके अंदर प्रॉपर कंबशन ना हो, तो इसे एक तरह से मिसिंग या फिर मिस फायर कहा जाता है। तो ये तो आपको ब्रीफ में समझ गया। तो क्या प्रॉब्लम है वो सबसे पहले बताता हूँ। सबसे पहले जो प्रॉब्लम है वो आ जाता है आपके व्हीकल के स्पार्क प्लग का। फ्रेंड, बहुत से मोस्ट कॉमन रीजन में ये देखा गया है, अगर आपकी कार के कोई ना कोई स्पार्क प्लग अगर खराब हो जाए तो उस कंडीशन में कार जो है वो कहीं ना कहीं मिसिंग या फिर मिस फायर करती है। तो ये चीज आपको आपके कार के अंदर चेक करना है कि जो स्पार्क प्लग है वो आपकी कार के अंदर प्रॉपर है भी या नहीं, उसकी कंडीशन कैसी है। कई बार ऐसा होता है 3 स्पार्क प्लग तो सही रहते हैं लेकिन एक स्पार्क प्लग कहीं ना कहीं खराब हो जाता है, तो उस कंडीशन में या फिर उसके अंदर फ्लक्चुएशन होता है, तो वो कहीं ना कहीं मिसिंग क्रिएट करता है। तो स्पार्क प्लग आपको चेक करना है उसकी कंडीशन क्या है, और ये भी एक मोस्ट कॉमन रीजन होता है मिसिंग का। इसके बाद एक नेक्स्ट रीजन होता है आपके व्हीकल के इग्निशन कॉइल का। फ्रेंड, अगर इग्निशन कॉइल प्रॉपर वर्क नहीं करेंगी तो आपकी जो स्पार्क प्लग है वो भी प्रॉपर कहीं ना कहीं वर्क नहीं करेंगे। इग्निशन कॉइल फ्रेंड आपको पता होगा जो आपकी स्पार्क प्लग पे ऊपर अटैच होते हैं, जिससे जो वोल्टेज है वो आपकी स्पार्क प्लग को मिलता है। तो इग्निशन कॉइल अगर कहीं ना कहीं खराब हो जाए, अब इग्निशन कॉइल के अंदर भी फ्रेंड 2 पार्ट होते हैं, प्राइमरी वाइंडिंग होती है और एक सेकेंडरी वाइंडिंग होती है। कहीं ना कहीं अगर दोनों में से कोई एक भी खराब हो जाए तो आपको फ्लक्चुएशन देखने को मिलता है और कहीं ना कहीं आपको मिसिंग की प्रॉब्लम वहां पे देखने को मिलती है। तो ये चीज भी आपको चेक करना है इग्निशन कॉइल प्रॉपर है भी या नहीं। कहीं ना कहीं अगर वो खराब हो जाए तो मिसिंग की प्रॉब्लम डेफिनेटली आपको आने वाली है। इसके बाद एक नेक्स्ट रीजन होता है फ्रेंड आपके व्हीकल के फ्यूल पंप का। कहीं ना कहीं ऐसा भी हो सकता है आपके व्हीकल के अंदर सारी चीजें सही हो लेकिन फ्यूल पंप जो है वो प्रॉपर्ली फ्यूल डिलीवर नहीं कर पा रहा है या फिर नहीं कर रहा है या फिर उसके अंदर कोई ना कोई खराबी है, तो उस कंडीशन में भी कार के अंदर मिसिंग की प्रॉब्लम देखने को मिलती है, क्योंकि फ्यूल डिलीवरी प्रॉपर नहीं रहेंगी या फिर फ्यूल का प्रेशर प्रॉपर नहीं रहेगा तो कहीं ना कहीं कार के अंदर मिसिंग होती है। इसके अलावा एक रीजन ये भी होता है आपके जो कंबशन चैम्बर है, जो स्पार्किंग होती है, जो कंबशन चैम्बर के अंदर एयर और फ्यूल का मिक्सचर बर्न होता है, उसके अंदर कहीं ना कहीं अगर ऑयल मिक्स हो जाए, हो सकता है आपके व्हीकल के हेड गैस्केट का कहीं ना कहीं प्रॉब्लम हो या फिर कोई और भी रीजन हो सकता है, कहीं ना कहीं ऑयल आपके कंबशन चैम्बर में अगर बर्न हो तो उस कंडीशन में भी मिसिंग की प्रॉब्लम होती है। तो ये भी चीज आपको चेक करना है फ्यूल पंप काम सही से कर रहा है या नहीं, या फिर आपकी कार के अंदर कहीं इंजन ऑयल तो आपके फ्यूल के साथ मिक्स नहीं हो रहा है। ये भी चीज आपको चेक करना है कहीं ऑयल जो है वो कंबशन चैम्बर में बर्न तो नहीं हो रहा है। नेक्स्ट रीजन होता है आपके व्हीकल के फ्यूल फिल्टर का। फ्रेंड, कई बार ऐसा होता है व्हीकल की सर्विस तो कराते हैं लेकिन फ्यूल फिल्टर हम चेंज करना भूल जाते हैं। तो कई बार क्या होता है उसमें गंदगी जमा होती रहती है और एक तरह से वो ब्लॉकेज क्रिएट कर देते हैं। तो अगर फ्यूल फिल्टर प्रॉपर नहीं रहेगा, फ्यूल प्रॉपर फिल्टर नहीं होगा, तो उस कंडीशन में भी व्हीकल के अंदर मिसिंग की प्रॉब्लम हो जाती है, क्योंकि फ्यूल की क्वालिटी उतनी अच्छी यहाँ पे नहीं मिलेंगी तो कंबशन वहाँ प्रॉपर नहीं होगा, तो उस रीजन से भी मिसिंग की प्रॉब्लम यहाँ पे हो जाती है। तो ये चीज़ भी आपको चेक करना है फ्यूल फिल्टर की कंडीशन क्या है, या उसे आप रिप्लेस भी करवा सकते हो तो आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएंगे। इसके बाद फ्रेंड कुछ सेंसर्स के भी इशू होते हैं, जैसे कि आपका मैफ सेंसर होता है, मास एयर फ्लो सेंसर जिसे कहा जाता है, और साथ ही साथ आपका O2 सेंसर होता है, ऑक्सीजन सेंसर जिसे कहा जाता है। तो ये कहीं ना कहीं 2 सेंसर के वजह से भी ये प्रॉब्लम आपको देखने को मिल जाती है। मोस्ट कॉमन रीजन में ये देखा गया है मैफ सेंसर और O2 सेंसर के वजह से भी मिसिंग की प्रॉब्लम होती है। तो ये दोनों सेंसर आप एटलीस्ट एक बार चेक कराओ, किसी मैकेनिक से आप करवा सकते हो कि उसकी कंडीशन क्या है, वो प्रॉपर दोनों सेंसर वर्क कर रहे हैं या नहीं। इसके बाद एक फ्रेंड मोस्ट कॉमन रीजन होता है आपके व्हीकल के एयर फिल्टर का। एयर फिल्टर की कंडीशन अगर कहीं ना कहीं खराब रहेंगी, वो काफी ज्यादा ब्लॉक्ड रहेगा, तो आपको एयर और फ्यूल का जो मिक्सचर है वो प्रॉपर बर्न नहीं हो पाएगा, और जो कंबशन चैम्बर में एयर और फ्यूल का मिक्सचर जाना चाहिए वो प्रॉपर रेशो में नहीं जाएगा। तो कहीं ना कहीं क्या होगा, एयर की क्वांटिटी कम हो जाएंगी, फ्यूल की क्वांटिटी बढ़ जाएंगी, तो इस कंडीशन में भी मिसिंग की प्रॉब्लम होती है।
तो एयर फिल्टर भी आप चेक करो उसकी कंडीशन क्या है, अगर खराब हो गई है तो उसे आपको रिप्लेसमेंट कराना जरूरी है। बहुत कॉस्टली नहीं आता है, आप उसे रिप्लेस कराएंगे तो आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएंगी। तो एयर फिल्टर का भी काफी मेजर रीजन यहाँ पे होता है। इसके बाद एक नेक्स्ट रीजन है फ्रेंड आपके व्हीकल की थ्रोटल बॉडी। फ्रेंड अगर थ्रोटल बॉडी प्रॉपर काम नहीं करेंगी तो उस कंडीशन में भी मिसिंग की प्रॉब्लम आपको देखने को मिल सकती है। कई बार आइडल में भी ये बहुत आपको चीज़ें देखने को मिलती है, रफ आइडलिंग एक तरह से आपको देखने को मिलती है। तो अगर थ्रोटल बॉडी कहीं ना कहीं खराब है या फिर अगर उसकी प्रॉपर क्लीनिंग नहीं हुई है तो उस कंडीशन में भी क्या है, एयर और फ्यूल का मिक्सचर प्रॉपर बर्न नहीं होगा और उस कंडीशन में मिसिंग या मिस फायर की आपको प्रॉब्लम देखने को मिल जाती है। अब इसके बाद कुछ एक मेजर इश्यूज हो सकते हैं जो कि एट द एंड में आपको बता रहा हूँ। मेजर इशू मतलब कुछ इंटरनल इंजन के अंदर इशू हो सकता है, जैसे कि आपकी पिस्टन रिंग्स होती है वो कहीं ना कहीं अगर डैमेज हो जाए तो उस कंडीशन में भी क्या होता है, ऑयल मिक्स हो जाता है आपके कंबशन चैम्बर में और कहीं ना कहीं मिसिंग की प्रॉब्लम वहाँ शुरू हो जाती है। या फिर इंजन हेड गैस्केट जो होता है वो कहीं ना कहीं अगर खराब है तो उस कंडीशन में भी मिसिंग की प्रॉब्लम आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। ये कुछ मेजर रीजन है जो कि एट द एंड आप चेक कर सकते हो। सबसे पहले जो मैंने आपको पॉइंट वाइज बताया वो सारी चीजें चेक करो, उसमें से ही कोई आपका इश्यू होगा और डेफिनेटली वो सॉल्व हो जाएगा। तो फ्रेंड ये कुछ सारी चीजें हैं और मोस्ट कॉमन मैंने आपको रीजन बताया जो कि व्हीकल के अंदर रिपोर्ट होते हैं। ये सारी चीजें आप चेक करो या फिर किसी से वर्कशॉप पे जाकर आप चेक करवा सकते हो और आपकी जो प्रॉब्लम है मिसिंग की, मिस फायर की, वो डेफिनेटली सॉल्व हो जाएंगे। फ्रेंड अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपकी कोई भी डाउट रह जाते हैं या फिर अगर आपकी कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं जल्द से जल्द आपको रिप्लाई देता हूँ। सो फ्रेंड आज के लिए इतना ही, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय।